सदैव खुश रहो। जेवीएन, दिस इज जेवीएन डॉक्टर ब्रजराज सिंह चौहान, एसोसिएट प्रोफेसर, ज्योति विद्यापीठ वुमेन्स यूनिवर्सिटी जयपुर, प्रोग्राम बीएससी बीएड पीसीएम फिफ्थ सेम, कोर्स पेडागोजी ऑफ मैथमेटिक्स एंड सेशन ऑफ टुडे इज हिस्ट्री ऑफ इंडियन मैथमेटिक्स। देयर इज नो डाउट दैट द वर्ल्ड टुडे इज इंडेप्टेड टू द कंट्रीब्यूशन मेड बाय द इंडियन मैथमेटिशियन। सम ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन मेड बाय द इंडियन मैथमेटिशियन वर द इंट्रोडक्शन ऑफ डेसिमल सिस्टम एज वेल एज द इन्वेंशन ऑफ जीरो। हियर आर सम ऑफ द फेमस इंडियन मैथमेटिशियन एलोंग विद देयर कंट्रीब्यूशन। आर्यभट्टा, इन गणितीय भारतीय गणितज्ञों के परिचय से पूर्व ये जानना जरूरी है कि भारतीय गणित के इतिहास को हमने कितने भागों में बांटा है। तो इसका शुभारंभ सर्वप्रथम ऋग्वेद से होता है और ये बेसिकली पांच खंडों में डिवाइड है। एक वेरी एंशियंट एज दैट वाज द 500 BC, देन वैदिक पीरियड टू द 1000 BC एंड पोस्ट वैदिक पीरियड दैट वाज द 1000 BC टू 500 AD एंड मेडिवल 500 BC टू 400 AD एंड गोल्डन एज ऑफ मेडिवल 400 AD टू 1200 AD। दीज आर द डिवीजन ऑफ द मैथमेटिक हिस्ट्री ऑफ मैथमेटिक्स इन डिफरेंट एजेस एंड पोस्ट मेडिवल दैट वाज द 1200 AD टू 1800 AD। सो दिस इज द क्लासिफिकेशन ऑफ हिस्ट्री ऑफ मैथमेटिक्स इन द वेरियस पीरियड्स। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वर्क फ्रॉम द आर्यभट्टा, आर्यभट्टा गिव्स द सिस्टम ऑफ प्लेस वैल्यू सिस्टम एंड द जीरो। द प्लेस वैल्यू सिस्टम वाज क्लियरली इन प्लेस इन आर्यभट्टाज वर्क। व्हाइल ही डिड नॉट यूज ए सिंबल फॉर जीरो, द फ्रेंच मैथमेटिशियन जॉर्ज फ्रा आर्ग्यूज दैट नॉलेज ऑफ जीरो वाज सजेस्टेड इन आर्यभट्टाज प्लेस वैल्यू सिस्टम एज ए प्लेस होल्डर फॉर द पावर ऑफ 10 विद नल कोफिशियंट। Approximation of pi, this is the work of Aryabhatta. Aryabhatta worked the approximation of pi and may have come to the conclusion that it is irrational. Pi is a irrational number, whereas we represent pi as 20/7 and 20/7 seems to be rational. But it is irrational. So 20/7 is approximate value, not correct value. It is because whenever the circumference of any circle is 22 cm, then its diameter will be 7. It is the ratio of the circumference and the diameter of the circle. Pi is nothing but it is the ratio of circumference upon diameter. So this value is near about to 22/7, not exact 22/7. So this is not a rational number, it is irrational number. In trigonometry, Aryabhatta gave the area of triangle. For a triangle, the result of perpendicular with the half side is the area. So first of all, area founded by the Aryabhatta. Then Brahmaputra, Brahmaguptas is the first book that mention zero as a number. Hence, Brahmagupta is considered as the first
to formulate the concept of zero, he gave rules of using zero with negative and positive number. Zero plus a positive number is the positive number, and negative number plus zero is a negative number, etc. The Brahmagupta is the earliest known text to treat zero as the number in its own right. Brahmagupta's formula, his most famous geometric work, is his formula for cyclic quadrilaterals. Given the length of the side of any cyclic quadrilateral, Brahmagupta gave an approximate and an exact formula to the figure of the area, that is the area of the square root and the product of the halves of the sum of the side diminished by each side of the quadrilateral. So this is the work of Brahmaputra and contribution of Brahmagupta in the area of mathematics. Now most famous name is Ramanujan. In mathematics there is a distinction between having an insight and having a proof. Ramanujan's talent suggested a plethora of the formula and could then be investigated in depth. Larger, it is said that Ramanujan's discoveries are usually rich and that there is often more to them than initially meets to eye. As a byproduct, new direction of research were opened up. The example of most interesting of these formula included the intriguing infinite series of pi, one of which is given below. The 1 upon pi is equal to 2 root 2 9801 summation of k is equal to 0 to infinite 4k factorial 1103 plus 26390 k upon factorial k 4 and 396 to the power 4k. This is the formula of Ramanujan. Ramanujan ke गणित में योगदान की जितनी भी प्रशंसा की जाए वह कम है. उन्होंने गणित में अपना बहुत योगदान किया था. श्रीनिवास रामानुजन का जन्म तमिलनाडु प्रांत में हुआ था. वह एक निर्धन ब्राह्मण परिवार था. इनके पिता वहीं के निवासी थे और कपड़े व्यापारी के यहाँ मुनिमी का कार्य करते थे. 5 वर्ष की आयु में ही इनको इस विद्यालय में पढ़ने का मौका मिला. गणित में बहुत दिलचस्पी होने के कारण जब इनके अध्यापक ने इन्हें बताया कि जब हम किसी भी संख्या को उसी संख्या के साथ विभाजित करते हैं तो उसका भागफल या कोशेंट हमेशा एक आता है, तो इन्होंने तुरंत उनसे पूछा, क्या सर ये जीरो के साथ भी ऐसा हो सकता है कि जीरो इज डिविजिबल बाय डिवाइडेड बाय जीरो देन इट गिव्स 1, क्या ये संभव है? आपने जो कहा है कि किसी भी संख्या को उसी संख्या से भाग देने पर भागफल एक प्राप्त होता है, तो इस चीज़ को लेके वो परेशानी में पड़ गए. और फिर बाद में यही जीरो अपॉन जीरो एक बड़ी इनडिटर्मिनेट फॉर्म के फॉर्म में इसको रखा गया कि ये एक अनिर्धारित फॉर्म है, इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है. तो ऐसी गणनाएँ, ऐसी चीज़ें उन्होंने अपने बचपन में जब वो प्राइमरी स्कूल में पढ़ते थे उस समय उन्होंने खोज रखा था. 1941 में जब ट्रिनिटी कॉलेज में के फेलो डॉक्टर नोबेल भारत आए, डॉक्टर हार्डी ने रामानुजन से मिलने तथा उनको कैम्ब्रिज लाने का अनुरोध किया था. नोबेल महोदय की प्रार्थना को स्वीकार कर लिया गया और नोबेल साहब ने उनको कुछ छात्रवृत्ति देके वहाँ 17 मार्च 1847 को नोबेल के साथ रवाना हुए. इसके बाद आप रॉयल सोसाइटी के फेलो बने. ये भारतीय गणितज्ञ, प्रथम भारतीय गणितज्ञ थे जिनको ये मौका मिला. विदेश में रहने और जलवायु अनुकूल न होने से आप बहुत कमज़ोर हो गए थे और लगातार उसके बावजूद भी आप मृत्यु तक काम करते रहे. और आपकी 26 अप्रैल 1920 ईस्वी को मद्रास के चितपुर गांव में आपका निधन हो गया. पीसी महालनोबिस
this is another mathematician to contribute the mathematics. So I hope you all are satisfied with this session. If you have any query, please mention in comment box. I will resolve it very soon. Thank you very much.